Hello my dear friends, welcome back to the lecture series of Judicial Examination. I am Dr. Waseem I. Khan, Assistant Professor, Sri Shivaji Law College, Parbhani, Maharashtra, India. So today's point of discussion will be a definition of common intention which is discussed under Section 34 of Indian Penal Code. So along with the definition of common intention, we will discuss the question asked by the examiner in the previous paper, as well as we will discuss the probable question which may be asked by the examiner. तो आज के इस definition में हम discuss करने वाले हैं common intention की definition, उस पर पूछे गए question और ऐसे question जो examiner पूछ सकता है इस particular definition पर. So without wasting your much time, let's start the topic. Definition of common intention. So section 34 of Indian Penal Code deals with acts done by several persons in furtherance of common intention. So the definition of common intention is mentioned under section 34 of Indian Penal Code. So when a criminal act is done by several persons in furtherance of the common intention of all, each of such person is liable for that act in the same manner as if it were done by him alone. So whenever any act is done by the several person in furtherance of their common intention, that it may be treated that this particular act has been done by all as if it were done by him alone. तो जब कभी भी एक से ज्यादा person मिलकर कोई act करते हैं, उनके कॉमन इंटेंशन के चलते, उनके प्लानिंग के साथ अगर वो कोई एक्ट करते हैं तो वो कॉमन इंटेंशन कहलाएगा. वो ऐसा कहलाएगा कि अगर एक पर्सन वो एक्ट करता तो जैसा लायबल रहता, उसी तरीके से जितने पर्सन इस एक्ट में शामिल हैं वो सबके सब लायबल रहेंगे कॉमन इंटेंशन के लिए. सो दैट इज द डेफिनेशन ऑफ कॉमन इंटेंशन. सो act done by the several person. So there are certain essential of common intention. Common intention के कुछ essential है जो हम discuss करेंगे. There must be two or more person. So if the act is done by only one person, the definition of common intention will not attract. अगर एक ही person ने कोई act किया तो definition of common intention उसको attract नहीं करेगी. कब definition of common intention लागू होगी? There must be two or more person. अगर दो या दो से ज्यादा अगर person है तभी common intention का definition apply होगा, otherwise not. The first one is common intention to commit an offence. Suppose अगर एक से दो से ज्यादा person ने अगर मिलकर कुछ अच्छा काम करने की ठानी तो definition of common intention apply नहीं होगा. When section 34 will apply? If the common intention to commit an offence is there. अगर उनका जो कॉमन इंटेंशन है वो कोई ऑफेंस, कोई क्राइम करने के लिए अगर है तभी कॉमन इंटेंशन की डेफिनेशन अप्लाई होगी, अदरवाइज नॉट. देयर मस्ट बी प्रायर कंसेंट और प्री अरेंज्ड प्लान. सो टू अट्रैक्ट द डेफिनेशन ऑफ कॉमन इंटेंशन देयर मस्ट बी अ प्री प्लान्ड थिंग. प्रायर कंसेंट मस्ट बी देयर, देयर मस्ट बी ए प्री अरेंज्ड प्लान. इसके पहले उन्होंने मिलकर कुछ अरेंज करना चाहिए, कुछ प्लान करना चाहिए और उस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए उन्होंने कोई एक्ट करना चाहिए तो वो जाके कॉमन इंटेंशन के लिए लायबल रहेंगे, अदरवाइज नॉट. सपोज इफ द टू और थ्री पर्सन मीट कोइंसिडेंटली एंड दे डन अ सर्टेन एक्ट, they will not be held liable for the act of common intention. अगर एक से ज्यादा person coincidentally या accidentally आकर एक जगह आते हैं और वो एक act करते हैं तो वो common intention के लिए liable नहीं रहेंगे. Pre-arranged plan होना चाहिए, पहले मिलकर उन्होंने common intention से तैयार किया हुआ plan होना चाहिए तभी common intention attract होगा, otherwise not. Then there must be a prior meeting of minds. To attract the definition of common intention, there must be a prior meeting of minds. तो act करने के पहले उनके mind कहीं ना कहीं मिले हुए होना चाहिए,
उन्होंने कुछ ना कुछ प्लान किया होना चाहिए, तभी कॉमन इंटेंशन का अप्लाई होगा। फॉर एग्जांपल, तीन लोगों ने, चार लोगों ने मिलकर कुछ प्लान किया कि हम जाकर एक जगह रॉबरी करते हैं, और उन्होंने जाकर रॉबरी किया, तो ये जितने भी लोगों ने मिलकर रॉबरी का प्लान रचा था, दैट इज कॉल्ड एज अ मीटिंग ऑफ माइंड्स, तो वो कॉमन इंटेंशन के लिए लायबल हो सकते हैं। पार्टिसिपेशन इन कमीशन ऑफ ऑफेंस, सो मीटिंग ऑफ माइंड के साथ साथ उनका ऑफेंस में पार्टिसिपेशन होना जरूरी है। फॉर एग्जांपल, कि अगर मीटिंग ऑफ माइंड है लेकिन ऑफेंस करने के पहले ही अगर वो पर्सन कहीं पर चला गया, वो ऑफेंस करने के लिए आया ही नहीं, तो वो कॉमन इंटेंशन के लिए लायबल नहीं होगा। नाउ देयर इज अ सर्टेन एग्जांपल, सेवरल पर्सन में अटैक ए, ईच विद एन इंटेंशन टू किल ए। तो यहां पर क्या हुआ कि ये तीन पर्सन जो दिख रहे हैं, तीनों ने एक ऊपर अटैक किया और उनका इंटेंशन यही था कि उन्होंने ए को मारना चाहते थे, टू किल ए, विथ एन इंटेंशन टू किल ए, बट दिस इज नॉट कॉमन इंटेंशन एज देयर इज नो मीटिंग ऑफ माइंड्स। तो हुआ ऐसा कि ये तीनों पर्सन का इंटेंशन तो था ए को मारने का, लेकिन मीटिंग ऑफ माइंड नहीं था, मतलब वो तीनों की अलग अलग दुश्मनी थी ए से, और तीनों का इंटेंशन मारना था और तीनों ने उसको मार दिया, लेकिन ये तीनों कहीं पर भी एक जगह मिलकर उसको मारना नहीं चाहते थे। तीनों का इंटेंशन मारने का था, बट मीटिंग ऑफ माइंड वॉज नॉट देयर, सो कॉमन इंटेंशन विल नॉट अप्लाई। तो यहां पर कॉमन इंटेंशन अप्लाई नहीं होगा। सो इन सच अ केस ईच इज लायबल फॉर व्हाट एवर इंजुरी ही हैज कॉस्ट। तो यहां पर क्या होगा कि तीनों लायबल रहेंगे जो जो इंजुरी उन्होंने उसको ए को कॉज की। फॉर एग्जाम्पल, एक ने अगर हाथ पे गोली मारा और हाथ अगर उसका निकम्मा हो गया, तो वो उस एक्ट के लिए लायबल रहेगा, और अगर फॉर एग्जाम्पल दूसरे पर्सन के गोली के वजह से उसकी डेथ हो गई, तो वो मर्डर के लिए लायबल रहेगा। तीसरा पर्सन का अगर जो गोली है वो अगर मिस हो गई, तो अटेम्प्ट टू मर्डर के लिए लायबल हो सकता है। तो दैट इज द डिफरेंट एक्ट के लिए वो डिफरेंटली लायबल रहेंगे, बट कॉमन इंटेंशन यहाँ पर लागू नहीं होगा। कॉमन इंटेंशन के लिए मीटिंग ऑफ माइंड होना जरूरी है। अगर ये तीनों मिलकर पहले प्लान करते थे ए को मारने का, तो कॉमन इंटेंशन अप्लाई होता था, लेकिन यहाँ पर मीटिंग ऑफ माइंड नहीं होने के वजह से कॉमन इंटेंशन अप्लाई नहीं होगा। सो इन ईश्वरी वर्सेस स्टेट, ए एंड बी हैड अटैक्ड डी एंड किल्ड हिम एट द डेड आवर ऑफ द नाइट एट डीज रेसिडेंस। तो यहाँ पर ए और बी ने अटैक किया डी पे रात में, और उसकी जान ले ली उन्होंने, उसका मर्डर कर दिया। अब यहां पर हुआ, टू ब्रदर्स ए हैड अटैक्ड विद अ शार्प वेपन। यहां पर ए ने उस पर अटैक किया शार्प वेपन से, चाकू से, एंड बी हैड अटैक्ड विद लाठी, और बी ने लाठी से मारा उसको। अब यहां पर देखो, दोनों का एक्ट अलग अलग है, ए ने चाकू से मारा और बी ने लाठी से मारा, दोनों के एक्ट अलग अलग है, बट मीटिंग ऑफ माइंड वॉज देयर, दैट्स वाई हेल्ड देयर वॉज अ कॉमन इंटेंशन। तो लेकिन यहाँ पर दोनों ने अलग अलग एक्ट किया, लेकिन दोनों कॉमन इंटेंशन के लिए लायबल रहेंगे, दोनों का इंटेंशन यही था कि वो डी को जान से मारे। तो भले ही बी ने लाठी से मारा, मरा वो ए के वार के वजह से, लेकिन बी भी मर्डर के लिए ही लायबल ठहराया जाएगा कॉमन इंटेंशन के चलते। तो यहां पर दोनों का इंटेंशन, मीटिंग ऑफ माइंड वॉज देयर, दोनों का इंटेंशन था, दोनों ने मिलकर अटैक किया उसको मारने के लिए, मीटिंग ऑफ माइंड था, इसलिए कॉमन इंटेंशन के लिए। सो देयर इज अ क्वेश्चन आस्क्ड बाय द एग्जामिनर, उत्तराखंड जुडिशियल एग्जामिनेशन 2019 में पूछा गया ये क्वेश्चन है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द इंग्रीडियंट्स ऑफ सेक्शन 34 ऑफ इंडियन पिनल कोड। तो इसमें से कौन सा सेक्शन 34 का इंग्रीडियंट्स नहीं है। सो क्रिमिनल एक्ट डन बाय सेवरल पर्सन, इन फर्दरेंस ऑफ कॉमन इंटेंशन, मीटिंग ऑफ माइंड ऑफ दोज हु इन्वॉल्व इन क्राइम, सिमिलर इंटेंशन ऑफ दोज हु इन्वॉल्व इन द क्राइम। तो अगर हम यहां पर देखें सेक्शन 34 की डेफिनेशन, तो यहां पर स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है, व्हेन अ क्रिमिनल एक्ट इज डन बाय सेवरल पर्सन, तो ए कॉमन इंटेंशन का पार्ट एंड पार्सल है, इन फर्दरस ऑफ कॉमन इंटेंशन, तो बी भी पार्ट एंड पार्सल है सेक्शन 34 का, मीटिंग ऑफ माइंड ऑफ दोज हु इन्वॉल्व्ड इन क्राइम, तो क्राइम जो कर रहे हैं पर्सन उनका मीटिंग ऑफ माइंड भी होना जरूरी है। सो ये तीनों पार्ट एंड पार्सल है सेक्शन 34 के कॉमन इंटेंशन के डेफिनेशन का, बट डी इज नॉट अ पार्ट एंड पार्सल। सो सिमिलर इंटेंशन ऑफ दोज हु इन्वॉल्व्ड इन द क्राइम इज नॉट इंक्लूडेड इन द डेफिनेशन ऑफ
common intention. So the correct answer is D. Now the next question which asked by the examiner, Uttarakhand Judicial Examination में पूछा गया question है 2014 में common intention पे, वो question इस तरीके से था, common intention and similar intention was distinguished in the famous case of, तो यहाँ पर एक famous case में distinguish किया हुआ था, तो वो case थी महबूब शाह वर्सेस एम्परर. तो इस पर्टिकुलर केस में, इन शॉर्ट मैं आपको थोड़ा सा जिस्ट बताता हूँ इस केस का. इस केस में क्या हुआ था कि यहाँ पर एक मर्डर हुआ था और महबूब शाह को यहाँ पर लायबल ठहराया गया था कॉमन इंटेंशन के लिए, लेकिन यहाँ पर कोर्ट ने डिफरेंशिएट किया कॉमन इंटेंशन और सिमिलर इंटेंशन दोनों के बीच, और कहा कि वो सिमिलर इंटेंशन था, वो कॉमन इंटेंशन नहीं था, और महबूब शाह को वहाँ पर एक्विटल किया था कोर्ट ने. तो ये सिमिलर इंटेंशन की जब डेफिनेशन हम डिस्कस करेंगे तो महबूब शाह वर्सेज एम्परर का केस हम इन डिटेल डिस्कस करने वाले हैं. तो महबूब शाह वर्सेज एम्परर इस केस में कोर्ट ने कॉमन इंटेंशन और सिमिलर इंटेंशन के बीच का डिफरेंस डिस्टिंग्विश किया था. सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ कॉमन इंटेंशन. आई होप यू लाइक दिस वीडियो, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, हिट द नोटिफिकेशन बटन, हिट द लाइक बटन, एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स. थैंक यू वेरी मच.